टुडे इज 8th December 2020 एंड डे इज ट्यूजडे. टुडेज टॉपिक इज बेसिक ज्योमेट्री. And exercise 10A, page number 243, question number 11. Now statement of the question, in the figure, this one figure, DOB is a straight line. DOB is a straight line. BOC is twice of AOB. This is twice of AOB. ये इसके दो गुना है. And COD is four times AOB. COD is four times AOB. ये इससे four times है. And DOA is 5 times AOB. This is 5 times AOB. यानि ये वाला angle इसके 5 गुना है. Find all the 4 angles. Is the statement clear? In this question, we'll suppose that AOB is equal to X. So, let's suppose that AOB is X degree, ये वाला एंगल. Then कहता है कि BOC is twice of it, means ये 2X हो जाएगा, right? And COD is 4 times AOB, तो इसे हम कहेंगे 4x, right? उसके बाद DOA is 5 times AOB, तो इस एंगल को हम कह देते हैं 5x, right? अब ये देखिए कि इन तमाम एंगल्स को जब हम एड अप करेंगे तो इट is equal to, the sum is equal to 360, very right. So we can say that angles AOB plus BOC plus COD plus DOA is equal to 360. इसका रेफरेंस साथ जरूर कोट कीजिएगा. Angles at a point. अब उसके बाद AOB, यहां हमने फर्ज किया था कि X है, प्लस BOC, ये इसके दो गुना, तो 2x. COD, इसके चार गुना, so this is 4x. In the same way, DOA is 5 times this, so 5x. This is equal to 360. Now solve it just like an equation to find out the answer. अब ये देखिए, x plus 2x, 3x, plus 4x, 7x, plus 5x, 12x. So 12x is equal to 360 degree. Now we have to find out the value of x. So dividing both the sides by coefficient of variable. 1 times, this is 30 times. Right? So x comes equal to 30 degree. ठीक हो गया.
Now watch, when x is of 30 degree means AOB is 30 degree, जो हमने first किया था. So AOB is equal to 30 degree. Then BOC, do you remember? BOC was 2x. So इसका double, यानी 60 हो जाएगा. Then उसके बाद COD, तो COD कहा गया था इसके 4 times है. So 30 का 4 times क्या होगा? Yes, 34s are 120 degree. उसके बाद DOA, DOA was 5x. So DOA is equal to 5 multiplied by 30. तो ये हो जाएगा 150 degree. Got it? Now statement of the next question 12. Given that AOB and COD are straight lines, find the values of unknowns in each of the following figures. अब यहाँ पर कुछ figures दी गई हैं part A, B, C और D में. इनमें हमें unknown angles को find out करना है. और इनमें एक बात तय है कि AOB और COD ये straight lines रहेंगी. जैसे इस A में, A part में AOB and COD are straight lines. In the same way, in part B, AOB and COD are the straight lines. ठीक? Now part A of question number 11. Over here, AOB and COD are the straight lines. They cut one another at the point O. So, यहाँ पर सबसे पहले हम फाइंड आउट करेंगे A की वैल्यू, क्योंकि यहाँ पर अननोन एक तो एंगल A है, दूसरा एंगल B है. तो देखिए, यहाँ पर अगर हम इस 7A और 103 को ऐड अप कर देते हैं तो वो स्ट्रेट लाइन एंगल बन जाता है, यानी COD. सो वी आर जस्टिफाइड टू से दैट 7A प्लस 103 डिग्री इज इक्वल टू 180. Why? Because of angles on a straight line. Adjacent angles on a straight line. Right? ये reference देना लाजमी है. अच्छा, अब इसे हम solve करेंगे just like an equation. So 7a is equal to 180 minus this 103 shifted towards right across the equality with change in its sign. So 103 with minus sign. अब इसके बाद 7a equal to 180 में से हम 103 को minus करेंगे. Now 7a is equal to 180 minus 103, which results 77 degree. Now dividing both the sides by coefficient of variables means 7. When this is divided both the sides by 7, so it is cut one time, 11 times. So A is equal to 11 degree. Right? A is found. We write down the value of A instead of A. So this 11A would be the in the actual 7 multiplied by 11 would be 77 degree. Right? Now to find out the value of B, what to do? Yes, we'll use the strategy to find it out. हाउ? देखिए, ये b फाइंड आउट करने के लिए 2b प्लस 13 इक्वल टू 103. कौन से एंगल्स? वर्टिकली अपोजिट एंगल्स. ये इसके इक्वल कर देंगे और फिर हम उसको इक्वेशन से के जरिए से सॉल्व करेंगे.
दूसरा तरीकाकार इसका ये है कि हम इन दोनों को ऐड अप कर दें, 2b प्लस 13 प्लस 77 डिग्री, उसे हम सॉल्व करेंगे, जब भी हमें b वही वैल्यू हासिल होगी जिस तरह से हम इस तरह से सॉल्व करें। तो मैं इसे दोनों तरीकों से करता हूँ, बाद में मैं सिर्फ एक ही मेथड यूज़ किया करूँगा, लेकिन आपकी तसल्ली हो जाए, ठीक है। सो ओवर हियर दिस AOD इक्वल टू COB, वाई, बिकॉज AB एंड CD आर द स्ट्रेट लाइन्स, सो दीज आर द वर्टिकली अपोजिट एंगल्स, सो इक्वल इन मेजरमेंट विद वन अनदर, राइट। सो आई एम जस्टिफाइड टू से दैट 2B प्लस 13 इज इक्वल टू 103 डिग्री, वाई, बिकॉज ऑफ वर्टिकली अपोजिट एंगल्स। नाउ वी सॉल्व इट जस्ट लाइक एन इक्वेशन। तो इक्वेशन में हम कैसे किया करते हैं, दिस कॉन्स्टेंट शिफ्टेड टूवर्ड्स राइट विद चेंज इन इट्स साइन, सो वुड बी 2b इक्वल टू 103 माइनस 13 डिग्री। अब 103 में से जब हम माइनस करेंगे 13 को, तो देखिए 2b इज इक्वल टू 90 डिग्री, राइट। नाउ 2b इक्वल टू 90 डिग्री एंड डिवाइडिंग बोथ द साइड्स बाय कोफिशिएंट ऑफ वेरिएबल विच इज 2, आफ्टर कैंसिलेशन इट गिव्स 45। So B is equal to 45 degree. This is solved. अब हम दूसरे method से भी करके देखते हैं। How? यहाँ पर देखिए कि अगर हम 2b plus 13 और इस 77 को add up कर दें, इनको अगर हम add up कर दें तो ये बनेंगे क्या, ये क्या बनेगा, दोनों का सम स्ट्रेट लाइन एंगल बनता है, यानी इन दोनों को हम सम अप कर दें तो 180 आता है। सो मैं इसे सॉल्व करता हूँ, यहाँ पे इसे इरेज कर देते हैं, यहाँ सॉल्व करते हैं। ये देखिए जी, 2b प्लस 13 प्लस 77 डिग्री इज इक्वल टू 180 डिग्री, वाई, बिकॉज ऑफ एडजेसेंट एंगल्स ऑन अ स्ट्रेट लाइन। अब इसे हम सॉल्व करते हैं जस्ट लाइक एन इक्वेशन। सो 2b इज इक्वल टू 180 डिग्री माइनस, ये 13 और 77 एड अप होकर राइट साइड पर जब शिफ्ट होंगे तो विद चेंज इन इट्स साइन। तो देखिए 13 और 77 को जब हम एड अप करते हैं तो क्या हासिल होता है, यस 90 डिग्री। तो 90 डिग्री हमने शिफ्ट कर दिया दूसरी साइड पर इक्वालिटी के, विद चेंज इन इट्स साइन, ठीक हो गया। अब इसे हम सॉल्व करते हैं, तो ये देखिए इट वुड बी 2b इक्वल टू 90 डिग्री, और उसके बाद फिर उसी तरह से सॉल्व होगा जैसे हमने यहाँ सॉल्व किया था, डिवाइडिंग बोथ द साइड्स बाय कोफिशिएंट ऑफ वेरिएबल। सो आई एम जस्टिफाइड टू से दैट b इज इक्वल टू 45 डिग्री। तो देखिए इस ज्योमेट्री में हम किसी भी मेथड से सॉल्व करें आंसर सेम आता है, राइट। एंगल प्रॉपर्टी आपने खुदा करे के ठीक यूज़ की हो, बाकी ये जो बात होती है ना कि एक मेथड से होता है तो दूसरे मेथड से और आंसर आता है, ऐसा कभी नहीं होता। जो बेसिक लॉजिक बिहाइंड होती है वो एक ही जैसी है, वहाँ तक हम पहुँचें तो आंसर बिल्कुल सेम आएगा, आप किसी भी रास्ते से चलें, राइट।
देखिए अब ये है पार्ट बी ऑफ क्वेश्चन नंबर 12. वी हैव टू फाइंड आउट द अननोन्स ओवर हियर, और स्टेटमेंट वही रहेगी कि ए ओ बी एंड सी ओ डी, इट इज कंफर्म दैट दीज आर द स्ट्रेट लाइन्स. दीज स्ट्रेट लाइन्स कट वन अनदर एट द पॉइंट ओ ओवर हियर, राइट. अब यहाँ देखिए, सबसे पहले हम फाइंड आउट करते हैं एंगल सी. तो सी को फाइंड आउट करने के लिए ये देखिए, अगर मैं इन तीन एंगल्स को ऐड अप कर देता हूँ तो ये स्ट्रेट लाइन एंगल के बराबर हो जाएगा. सो एंगल्स ऑन सॉरी एडजेसेंट एंगल्स ऑन अ स्ट्रेट लाइन की हेल्प से ये 3c प्लस 49 प्लस 62 इक्वल टू 180. सो 3c प्लस 49 डिग्री प्लस 62 डिग्री इज इक्वल टू 180 डिग्री. व्हाई? बिकॉज ऑफ एडजेसेंट एंगल्स ऑन अ स्ट्रेट लाइन, राइट. अब इसके बाद इसे हम सॉल्व करते हैं. तो देखिए, जस्ट लाइक एन इक्वेशन, 3c प्लस ये 49 और 62 को ऐड अप कीजिए तो ये हो जाएगा 111 इक्वल टू 180. नाउ 111 शिफ्टेड टू द अदर साइड विद चेंज इन इट्स साइन, 180 डिग्री माइनस 111 डिग्री. सो 3c इज इक्वल टू 180 माइनस 111. वॉच इट, दिस इज इक्वल टू 69 डिग्री. नाउ डिवाइडिंग बोथ द साइड्स बाय कोफिशिएंट ऑफ वेरिएबल, सो ओवर हियर डिवाइडेड बाय 3 एंड डिवाइडेड बाय 3, दिस इज कट हियर 23 टाइम्स. सो सी इज इक्वल टू 23 डिग्री. दिस वे हमने सी के अगेंस्ट फाइंड आउट कर लिया. नाउ वी डू फॉर एंगल डी. तो देखिए, यहां पर एंगल डी और ये एंगल 3c, दीज आर यस वर्टिकली अपोजिट. व्हाई? बिकॉज ए बी एंड सी डी आर कटिंग वन अनदर ऑन द पॉइंट ओ. सो दिस वे एंगल डी इज इक्वल टू 3c, एग्जैक्टली इक्वल टू, बिकॉज ऑफ वर्टिकली अपोजिट एंगल्स. सो दिस वे वी राइट डाउन डी इज इक्वल टू 3c. सो डी इज फाउंड 69 डिग्री, बिकॉज 3 टाइम्स 23, ये अभी तो हमने कट किया था 3 के ऊपर. तो देखिए, यही 3c वॉज 69. सो डी इज इक्वल टू 69 डिग्री. डी हमने फाइंड आउट कर लिया. अब उसके बाद रह गया एंगल ई, ये वाला. तो एंगल ई फाइंड आउट करने के लिए फिर यहां पर ए बी एंड सी डी आर द स्ट्रेट लाइंस, सो दिस एंगल ई इज इक्वल टू सम ऑफ 62 एंड 49. इज इट सो? यस. अच्छा, यहां पर हमने रेफरेंस नहीं दिया था, इधर रेफरेंस जरूर कोट करना है. वर्टिकली अपोजिट एंगल्स, राइट. अब एंगल ई को फाइंड आउट करने का करते हैं. तो एंगल ई इज इक्वल टू सम ऑफ 62 एंड 49 फाइंड आउट करते हैं. यहां पर ई इज इक्वल टू 62 डिग्री प्लस 49 डिग्री. वाई? बिकॉज ऑफ वर्टिकली अपोजिट एंगल्स. दिस वे ई इज इक्वल टू सम ऑफ 62 एंड 49
तो ये हो जाएगा 111 डिग्री, राइट। दिस इज पार्ट डी ऑफ क्वेश्चन नंबर 12। पार्ट सी विल गो इन होमवर्क। ओवर हियर इन दिस पार्ट डी वी हैव टू फाइंड आउट द अननोन एंगल्स। व्हाट आर द अननोन एंगल्स ओवर हियर? एच, आई एंड जे, राइट। सो ओवर हियर ए ओ बी एंड सी ओ डी आर द स्ट्रेट लाइन्स। दिस इज ओ, पॉइंट ओ, यानी ए बी और सी डी एक दूसरे को कट कर रही हैं स्ट्रेट लाइन्स एक पॉइंट ओ पर, राइट। सो दिस वे टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ एच हम एक स्ट्रैटेजी अख्तियार कर सकते हैं। कौन सी? एच प्लस 90 प्लस 24 इज इक्वल टू 104 प्लस 32। ये बात क्लियर नहीं हुई होगी, मैं इसे यहाँ अलग से फिगर को बनाता हूँ। देखिए यहाँ पर ये ए बी है और ये सी डी है, ये पॉइंट ओ है। तो क्या ख्याल है, ए ओ डी ये एंगल एंगल सी ओ बी के बराबर होगा? यस, ड्यू टू वर्टिकली अपोजिट एंगल्स। तो अब ये ए ओ डी कौन सा एंगल बन रहा है? यहां देखिए ए ओ डी, इसमें एच प्लस 90 क्योंकि ये वाला निशान राइट एंगल का होता है, ये पढ़ चुके हैं आप। तो ये 90 डिग्री प्लस 24 डिग्री, तो ये इक्वल हो जाएगा सी ओ बी के। सी ओ बी, सी ओ बी में कौन से एंगल्स आ रहे हैं? 104 और 32। गॉट इट? अब इसे हम सॉल्व करते हैं। तो ये अब यूजलेस है, इसे इरेज कर दें। जी तो मैं लिख सकता हूं एच प्लस 90 डिग्री प्लस 24 डिग्री इज इक्वल टू 104 डिग्री प्लस 32 डिग्री। क्लियर? Why? Because of vertically opposite angles. अब इसे सॉल्व कर दीजिए जस्ट लाइक एन इक्वेशन। सो एच प्लस 90 प्लस 24 कितना हो जाएगा? 114 डिग्री। और दूसरी तरफ 104 प्लस 32 ये हो जाएगा 136 डिग्री। क्लियर? नाउ दिस 114 शिफ्टेड टुवर्ड्स राइट विद चेंज इन इट्स साइन। सो एच इज इक्वल टू 136 माइनस 114 डिग्री। सो एच इज इक्वल टू 22 डिग्री, राइट। एच वी हैव फाउंड। अब उसके बाद एच के बाद आई, आई हम फाइंड आउट करते हैं। यह हमें गिवन है कि 2i और यहां पर हम कोई एक मुनासिब स्ट्रेटजी बनाते हैं। यस, एच तो हम फाइंड आउट कर चुके, एच आ गया हमारे पास 22 डिग्री। तो ये देखिए हम इधर 2i प्लस 22 प्लस 90 प्लस 24 इक्वल टू एंगल COD यानी
स्ट्रेट लाइन एंगल इक्वल टू 180 डिग्री, ठीक है, ये सारे एडजेसेंट एंगल्स ऑन अ स्ट्रेट लाइन हो जाएंगे, फिर हम उसको इक्वेशन की तरह सॉल्व कर लेंगे, राइट तो सॉल्व करते हैं। देखिए यहां पर टू आई प्लस 22, क्योंकि अब एज की वैल्यू फाइंड आउट हो चुकी है, प्लस 90 डिग्री प्लस 24 डिग्री, ये बराबर हो जाएगा 180 डिग्री के। तो एडजेसेंट एंगल्स ऑन अ स्ट्रेट लाइन, ये इसकी वजह होगी, ये इसका रेफरेंस होगा। अब इसे सॉल्व करते हैं टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ आई। सो 2i प्लस, अब ये 22, 90, 24 इन सब को हम सम अप कर दें तो देखिए क्या होता है, 2i प्लस 136 डिग्री इज इक्वल टू 180 डिग्री। Now 136 shifted towards the other side with change in its sign. So 180 degree minus 136 degree. तो इसे माइनस कीजिए तो हो जाएगा 2i is equal to 44 degree. Now dividing both the sides by coefficient of variable, and coefficient of variable is 2. So 2 से डिवाइड करेंगे तो ये हमें मिल जाएगा 22 डिग्री। सो आई इज इक्वल टू 22 डिग्री। दिस वे वी हैव फाउंड द वैल्यू ऑफ आई, राइट। नाउ टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ जे, तो आप देखिए, am I justified to say that j is equal to 2i? J is equal to 2i, लिख सकता हूँ, why? Because of, yes, because of vertically opposite angles, बिल्कुल ठीक है। ये देखिए, ये दोनों vertical angles, vertically opposite angles बन रहे हैं, सो रेफरेंस दे देते हैं, वर्टिकली अपोजिट एंगल्स। नाउ वी सॉल्व इट, किस तरह से, जे इज इक्वल टू 2 मल्टीप्लाइड बाय आई, हम फाइंड आउट कर चुके थे 22 डिग्री, सो 22 डिग्री, तो अब J हो जाएगा इज इक्वल टू 22 का डबल 44 डिग्री। दिस वे एंगल J इज फाउंड, राइट। नाउ क्वेश्चन नंबर 12 इज ओवर। नाउ द स्टेटमेंट ऑफ क्वेश्चन नंबर 13, इन द गिवन फिगर AOB एंड COD आर द स्ट्रेट लाइंस। नंबर 1, फाइंड द वैल्यू ऑफ X एंड y, ये x और ये y, इनकी वैल्यूज फाइंड आउट करनी है। फाइंड ऑब्ड्यूज एंगल AOD एंड रिफ्लेक्स एंगल COE, इन पर हम सेकंड पार्ट पर हम बाद में आते हैं, पहले हम पार्ट 1 फाइंड आउट करते हैं। इन दिस क्वेश्चन नंबर 13 पार्ट 1 वी हैव टू फाइंड आउट द वैल्यूज ऑफ अननोन, सो द वैल्यूज ऑफ x एंड वैल्यू ऑफ y, राइट। तो यहाँ देखिए कि इस इक्वेशन में, इस फिगर में हम अगर x की वैल्यू फाइंड आउट करना चाहते हैं तो जनरल स्टेटमेंट ऑफ द क्वेश्चन ध्यान में रखिए कि AOB एंड COD आर द स्ट्रेट लाइंस, यानी ये दोनों लाइंस एक दूसरे को कट कर रही हैं पॉइंट O पर। दिस वे
we are justified to say that COB is equal to AOD. Yes, vertically opposite angles. बिल्कुल ठीक है. So हम यहाँ लिख सकते हैं कि 6x is equal to 34 plus 186 minus 4x degree. Right? Now solve it just like an equation. So it would be 6x equal to 34 plus 186 degree minus 4x degree. ये देखिए बाहर चूंकि प्लस है तो ब्रैकेट ओपन होने पर अंदर का कोई साइन चेंज नहीं होगा. Now x, this 4x shifted towards left with change in its sign. तो ये देखिए. So this minus 4x shifted towards left with change in its sign. तो ये हो जाएगा 6x plus 4x equal to now 34 plus 186. देखिए कितना आता है. It's equal to 220 degree. And this is 10x equal to 220 degree. Now dividing both the sides by coefficient of variable, which is 10. तो ये cancel out हो जाएंगे and this can cancels this 0. This way x is equal to 22 degree. X is equal to 22 degree. Now we find out the other unknown angle y, right? Now watch what the strategy we will follow to find out the value of y. हम ये सारे angles ए ओ बी पर पड़े सारे angles add up कर देंगे. लेकिन यहाँ चूंकि ये x है मगर x हमें मिला हुआ है सो हम इसे पहले find out कर लेते हैं. As this is 186 minus 4 times 22 means 88. तो ये कितना एंगल हो गया. इस तरह से हम x की जगह पर 22 रखकर 4 से मल्टीप्लाई करके ये हमने 88 हासिल किया. सो 186 माइनस 88 रिजल्ट्स 98. तो अब ये पूरा एंगल EOD हमारे पास आ गया 98 डिग्री. अब हम बड़ी आसानी से y को फाइंड आउट कर सकते हैं. सो 3y प्लस 98 प्लस 34 इक्वल टू 180. नाउ डू इट. 3y प्लस 98 डिग्री प्लस 34 डिग्री इज इक्वल टू 180. वाई बिकॉज एडजेसेंट एंगल्स ऑन अ स्ट्रेट लाइन. दिस वे सॉल्विंग इट जस्ट लाइक एन इक्वेशन वी विल फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ वाई. देखिए 3y प्लस इन दोनों को ऐड अप करने से 132 इक्वल टू 180 डिग्री एंड 3y इक्वल टू 180 माइनस 132 डिग्री. व्हाट डज इट रिजल्ट. 3y is equal to 48 degree. Now dividing both the sides by coefficient of variable, which is 3. So इधर भी 3 से divide करेंगे, इधर भी 3 से divide करेंगे. Now cancellation gives 3 1 times
and 16 3 times is 48. So this way y is equal to 16 degree. Right? This way we have solved first part of this question. Now the second part of the question 13. Now in second part we have to find out AOC. ये angle AOC उसका obtuse ये वाला, ठीक है, AOC, sorry it was AOD, angle AOD और कौन सा obtuse, obtuse वो होगा which is more than 90 but less than 180, यानी ये AOD इस तरह का एंगल बन रहा है, ये एंगल बन रहा है जो कि 180 से छोटा है और 90 से बड़ा है. सो दिस इज व्हाट द एंगल, दिस इज ऑब्ट्यूज एंगल, ये हमें फाइंड आउट करना है. तो AOD फाइंड आउट करने के लिए वेरी सिंपल, हम 34 और 98 को ऐड अप कर देंगे, कोई मुश्किल बात तो नहीं है ना. यस, टू फाइंड आउट यहाँ पे सॉल्यूशन करते हैं. सो AOD इज इक्वल टू 34 डिग्री प्लस 98 डिग्री. क्यों, ये दोनों एडजेसेंट एंगल्स हैं, एडजेसेंट एंगल्स. जब एडजेसेंट एंगल्स हैं तो दोनों को ऐड अप करके हम AOD का रिजल्ट निकाल सकते हैं. सो AOD इज इक्वल टू 132 degree, right? Now we do for the second angle COE. कौन सा? Reflex angle COE. यहां देखिए figure के अंदर this is COE. कौन सा? ये है COE acute. और रिफ्लेक्स एंगल होगा बिल्कुल 360 में से ये माइनस कर दें, ठीक हो गया. इसे मैं यहाँ थोड़ा सा रफ फिगर बनाकर आपको गाइड करता हूँ. ये देखिए ये बन रहा है एंगल COE, ठीक है. तो हम फाइंड आउट करेंगे ये वाला एंगल, लेकिन असल में हमें फाइंड आउट करना है रिफ्लेक्स एंगल COE. असल में हमें फाइंड आउट ये वाला करना है. तो ये फाइंड आउट करने के बाद हम 360 में से इसे कर देंगे माइनस, सो रिफ्लेक्स एंगल हमें मिल जाएगा. क्लियर? रिफ्लेक्स एंगल का मतलब होता है एन एंगल मोर देन 180 एंड लेस देन 360. राइट, नाउ वी डू इट. ये देखिए यहां पर COE फाइंड आउट करने के लिए, ये COE फाइंड आउट करने के लिए 34 हमें गिवन है, कोई मसला नहीं है. उसके बाद यहां हमें प्रॉब्लम हो रही है कि ये गिवन नहीं है, तो हम इसे कह सकते हैं इक्वल टू 3y, और y हमने फाइंड आउट किया हुआ है पिछले पार्ट में, ठीक है. सो उसका 3 टाइम्स कर देंगे तो ये हमें मिल जाएगा. सो वर्टिकली अपोजिट एंगल्स के हिसाब से हम यहाँ पर ये AOC इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं. तो अब देखिए एंगल AOC इज इक्वल टू कितना, 3y डिग्री. वाई? बिकॉज ऑफ वर्टिकली अपोजिट एंगल्स, राइट?
सो ये ए ओ सी हमारे पास आ जाएगा थ्री टाइम्स 16. तो 3 times 16 कितना हो गया? यस, दिस इज 48 degree. तो ए ओ सी हमें मिल गया. यहाँ लिख लेते हैं ए ओ सी को, कितना आ गया ये 48 degree आ गया. ठीक है, अब देखिए हम इन दोनों एंगल्स को 34 और 48 को ऐड अप कर दें तो ये हमें सी ओ ई मिल जाएगा, एक्यूट एंगल. और फिर हम रिफ्लेक्स एंगल की तरफ जाएंगे. ठीक हो क्या? सो सी ओ ई, दिस सी ओ ई इक्वल टू 34 प्लस 48. तो लिखते हैं सी ओ ई इज इक्वल टू 34 प्लस 48 degree. इन दोनों को हमने किया ऐड अप, तो देखिए कितना आता है, इट कम्स 82 degree. हमें ये एंगल मिल गया 82 degree. कौन सा? ये पूरा एंगल कितना आ गया? 82 degree आ गया. मैं रेड से इसलिए लिख रहा हूँ कि आपको अंदाज़ा रहे कि ये जो रेड से मैंने निशान लगाया हुआ है, ये पूरा एंगल 82 degree आया. ठीक हो गया? तो अब हम रिफ्लेक्स एंगल फाइंड आउट करने के लिए 360 में से 82 को माइनस कर देंगे तो ये सी ओ ई रिफ्लेक्स एंगल आ जाएगा. मैं पहले बता चुका हूँ कि रिफ्लेक्स एंगल 360 से छोटा और ये जो एंगल बनेगा इससे बड़ा होगा, यानी हम 360 में से ये एंगल माइनस कर देंगे. सो यहाँ लिखते हैं रिफ्लेक्स एंगल सी ओ ई रिफ्लेक्स एंगल सी ओ ई इज इक्वल टू 360 degree माइनस 82 degree. इट इज इक्वल टू 278 degree. इट इज फाउंड राइट. दिस वे वी हैव सॉल्व अप टू क्वेश्चन नंबर 13.